हाय, सो इमेजिन दैट आप किसी के पास जा रहे हो उसे प्रपोज करने के लिए, एंड देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट्स गोइंग ऑन योर माइंड. आपकी दोस्ती है, बहुत लंबे समय से आप दोस्त हो, एंड सडनली यू स्टार्टेड फीलिंग फॉर हिम और हर, एंड यू थॉट कि यार ये चीज़ उसको बतानी चाहिए. देयर आर टाइम जब आप उसके साथ कुछ भी शेयर कर सकते थे, लाइक एनी टाइम एनी मोमेंट यू कैन जस्ट कॉल दैट पर्सन एंड यू कैन put your heart out. But today something is different, something has changed suddenly, because you realize that it's not only friendship, ye thoda sa usse zyada hai, and you start feeling all these problems in your mind. You start feeling nervous, you start sweating, right? And you start feeling ki yaar main bolu nahi bolu, there are a lot of questions that's going on in your mind. This emotion, what you are going through right now, this questions that you are going through right now, whether it is right, whether it is wrong, kya hoga, kya nahi hoga, am I going to lose him or her as a friend, or am I going to get him or her as a girlfriend or boyfriend, these all questions that's going on your mind, and all the biological changes that is happening, all the physical changes that are happening, this emotion is known as stress. Now, this stress is good and bad as well. तो अगर इस सिचुएशन में ये स्ट्रेस अगर आपको नहीं होगा, यू जस्ट गो ऑन without गेटिंग दैट फ्लावर्स और without गेटिंग दैट टेडी बियर और समथिंग लाइक दैट, दिस स्ट्रेस माइट बैकफायर, राइट? दिस स्ट्रेस हैज एक्चुअली आस्क्ड यू टू प्रिपेयर योर सेल्फ. दिस स्ट्रेस हैज एक्चुअली आस्क्ड यू to do all those funny and romantic things that you want to create that environment to propose, right? So somewhere it is good, but kahin kahin ye stress jo hai wo bad bhi hota hai, right? So if let's say aapka koi kaam hai aur us kaam mein aap apna 100% nahi de pa rahe ho because you are feeling stressed, so at that point of time, because वो आपके काम को खराब भी कर सकता है या कर रहा है, in that moment you feel कि यार this stress is creating a problem and this is a bad stress. So any stress which alerts you, which arouses you, which protects you from anything unhappening which is going to happen, that stress is known as eustress, eustress. Whereas any stress which is creating a psychological or biological problem within you, that is known as de-stress. So hello guys, my name is Vishal Pandya and I'm a clinical psychologist, and in this channel we talk about psychology of class 11 and 12, and if you want to complete the complete syllabus with me, you can hit that subscribe button and click on that notification so that aapko sare notifications milte rahe jab bhi koi naya video upload. So guys, we are talking about this new chapter number 3, which is meeting life challenges, and one of the biggest challenge that you could have is stress. So we are going to understand ki stress kya hai, iske problems kya hai, iske types kya hai, isse deal kaise kiya ja sakta hai, and all these things, and you will feel 99.9% people are in stress. It might be you stress, it might be distress. ठीक है? So NCERT ने stress को एक definition दिया. That definition is the pattern of responses an organism make to a stimulus event that disturbs the equilibrium and exceeds a person's ability to cope. इसका मतलब कि एक ऐसा situation जो आपकी equilibrium को disturb कर देता है, that is known as stress. Equilibrium क्या है? जहां पर हम खुश हैं, हम बहुत ज्यादा भी खुश नहीं है और बहुत उदास भी नहीं है, डिप्रेशन में भी नहीं है, जो बीच का एक इक्विलिब्रियम है जहां इट्स ओके यार हम खुश हैं, राइट? दैट इक्विलिब्रियम को अगर कुछ डिस्टर्ब करता है, दैट डिस्टर्बेंस इज नोन एज स्ट्रेस. नाउ ऑन द टॉपिक 2, लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज नेचर ऑफ स्ट्रेस. सो स्ट्रेस इज अ वर्ड दैट केम अप फ्रॉम लैटिन वर्ड स्ट्रिक्टस. इसका मतलब होता है टाइटन, टाइट करना, कुछ दबा दबा सा लगना, कुछ फंसा फंसा सा होना, दैट इज नोन एज स्ट्रेस. तो जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो ऐसा लगता है यार बहुत प्रॉब्लम में हूं मैं, मुझे कुछ मजा नहीं आ रहा, कुछ अच्छा सा नहीं लग रहा, फील नहीं हो रहा, ऐसा लग रहा है कुछ दबाव है मेरे ऊपर. दैट प्रोसेस, दैट इमोशन इज नोन एज स्ट्रेस. नाउ
ये स्ट्रेस होते कैसे? सो देयर आर लाइक सर्टेन स्ट्रेसर्स, कुछ कुछ होगा ना, कुछ प्रोसेस होगा, कुछ फील होगा, कुछ एक्सटर्नल इवेंट होंगे जो आपको स्ट्रेस क्रिएट करेंगे आपके अंदर. दैट प्रोसेस, दैट थिंग इज नोन एज स्ट्रेसर्स. सो हर वो चीज जो आपके अंदर स्ट्रेस क्रिएट करती है, पैदा करती है, दैट इज नोन एज स्ट्रेसर्स. एंड जब हम एक्सटर्नल स्ट्रेसर्स जो होते हैं उस पर जब रिएक्ट करते हैं, दैट इज नोन एज स्ट्रेन. सो हेंस सैली द फादर ऑफ मॉडर्न स्ट्रेस ने इनको डिफाइन किया कि स्ट्रेस इज द नॉन स्टिमुलस रिस्पॉन्स ऑफ अ बॉडी टू एनी डिमांड. मतलब कि बाहर से, बाहर कुछ भी हो, चाहे कोई भी थ्रेट हो, बॉडी किसी डिमांड के समय किस तरीके से स्टिमुलस जो है उसका रिएक्ट करता है, दैट इज नोन एज स्ट्रेस. बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट में आए, बहुत सारे रिसर्चर्स आए जिन्होंने बोला कि नहीं है, स्ट्रेस इज नॉट लाइक दैट. स्ट्रेस के बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, डिपेंड कर सकता है कि इंसान किस तरीके से तैयार है, उसने क्या पास्ट में उस तरीके का कोई स्ट्रेस को एक्सपीरियंस किया है, कोई प्रॉब्लम एक्सपीरियंस किया है. सो इट माइट डिपेंड ऑन द इवेंट, इट माइट डिपेंड ऑन द कॉज, इट माइट डिपेंड ऑन कि जो बंदा है वो स्ट्रेस को कैसे एक्सपीरियंस कर रहा है, कैसे झेल रहा है. इट माइट डिपेंड ऑन द अपब्रिंगिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन टू स्ट्रेस, राइट. सो फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई गोल्डन स्पून वाला बंदा है या बच्चा है जिसने कभी लाइफ में चैलेंजेस ही नहीं देखे हैं, उसके लिए एक छोटी सी चैलेंज भी बहुत बड़ा स्ट्रेस क्रिएट कर सकती है. वेयर एज कोई ऐसा बंदा जो लाइफ को स्ट्रगल करते आया, लाइफ को जीता आया है, मतलब स्ट्रगल से जीता आया है, जीतते आया है, उसके लिए सेम मोमेंट ऑफ स्ट्रेस माइट नॉट बी. फॉर एग्जाम्पल अगेन, एक बंदा जो पूरी लाइफ स्टूडियस रहा है, जिसको लड़कियों से बात कर कभी उसने की नहीं है, एंड देन यू आस्क दैट गाय टू गो एंड प्रपोज समवन, तो उसके लिए वो बहुत स्ट्रेसफुल काम है, राइट. वेयर एज एक बैक बेंचर है जिसने आधी जिंदगी लड़कियों के आसपास ही बिताई है, और उसको आप ऐसा प्रैंक बोल दो कि यार उस लड़की को प्रपोज करना, ही जस्ट गो एंड ही प्रपोज, उसके लिए वो स्ट्रेस वाला मोमेंट उतना नहीं होगा. वेयर एज फॉर दैट स्टूडियस गाय, दैट गीक, उसके लिए प्रपोज करना इज अ बिग डील, राइट. तो इट ऑल डिपेंड्स. सो अदर रिसर्चर्स केम इन टू पिक्चर एंड दे सेड कि यार बहुत सारे इवेंट जो है उस पर डिपेंड करता है स्ट्रेस. सो फाइनली यह है कि इट इज अ डिसरप्शन ऑफ होम्योस्टेसिस. होम्योस्टेसिस मतलब कि आपकी बॉडी क्या करती है, बैलेंस बनाने की कोशिश करती है, एक नॉर्मल बैलेंस बनाने की कोशिश करती है किसी भी कंडीशन पे. चाहे बुखार है तो बुखार को कम करेगी, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है, अगर आप डिप्रेशन में है तो उसको वापस लाने की कोशिश करेगी. तो एक बैलेंस बनाती है बॉडी हमेशा, उसे होम्योस्टेसिस कहते हैं. सो इट्स अ डिसरप्शन ऑफ दैट होम्योस्टेसिस और इम्बैलेंस उस नेचर में, उस इक्विलिब्रियम में, दैट प्रोसेस इज नोन एज स्ट्रेस. अब जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि एक बंदा स्ट्रेसफुल सिचुएशन को कैसे डील करेगा, दिस डिपेंड्स ऑन अ लॉट ऑफ इवेंट्स, लॉट ऑफ थिंग्स. सो यहाँ पर एक साइकोलॉजिस्ट आया जिनका नाम था लेजेरियस. सो लेजेरियस ने क्या किया, इन्होंने दो चीज में डिवाइड कर दिया उसको, प्राइमरी अप्रेजल और सेकेंडरी अप्रेजल. प्राइमरी अप्रेजल मतलब कॉज ऑफ इवेंट, और सेकेंडरी अप्रेजल इज द सोल्यूशन ऑफ द इवेंट. सो प्राइमरी अप्रेजल में उन चीजों को रखा गया जो स्ट्रेस क्रिएट करता है. दिस कुड बी पॉजिटिव, न्यूट्रल और नेगेटिव. कोई ऐसा इवेंट जो पॉजिटिव आपको वाइब दे रहा है या आपके लिए कुछ पॉजिटिव काम कर रहा है, दैट इज पॉजिटिव. जो न्यूट्रल है वो न्यूट्रल, और जो नेगेटिव है मतलब ऐसे सिचुएशंस या इवेंट्स जो आपको हार्म कर सकते हैं. नेगेटिव में तीन चीजें दी गई, हार्म, थ्रेट और चैलेंज. सो कोई भी जब इवेंट होता है आपके साथ, वो आपको इन तीन चीजों में मॉनिटर करता है. अगर नेगेटिव इवेंट है तो या तो वो आपको हार्म करेगा, या आपको थ्रेट देगा, या आपको चैलेंज करेगा. तीनों अलग अलग चीजें होती हैं. हार्म मतलब आपको बॉडी, आपकी बॉडी को या फिजिकल या साइकोलॉजिकल आपको हार्म कर रहा है. थ्रेट मतलब आपको हार्म नहीं कर रहा है बट आपको एक थ्रेट दे रहा है, डरा के रख रहा है. और चैलेंज मतलब कि यार मुझे स्काई डाइविंग करना है, दैट इज अ चैलेंज. दैट्स नॉट अ हार्म, दैट्स नॉट अ थ्रेट, दैट्स अ चैलेंज. बट स्ट्रेस तो उसमें भी होगा ना, यार कूदू नहीं कूदू, कूदू नहीं कूदू, दैट इज स्ट्रेस. सो नेगेटिव में तीन चीजें में डिवाइड किया गया. अब अगर इसके सोल्यूशंस को खोजा जाए, दैट इज सेकेंडरी अप्रेजल. मतलब कि असेसमेंट ऑफ वंस एबिलिटी टू कोप अप विद स्ट्रेस. ये भी हर किसी के लिए अलग अलग है, हर कोई अलग अलग तरीके से उस स्ट्रेस को कोप कर सकता है. सो पहला, थ्रेट क्रिएट करना, मतलब एक स्ट्रेस क्रिएट करना, और दूसरा उसकी एबिलिटी टू कोप अप विद दोस स्ट्रेस, दैट इज सेकेंडरी अप्रेजल. एबिलिटी टू कोप में क्या क्या तरीके हो सकते हैं, मेंटल, फिजिकल, पर्सनल और सोशल. अब जब कोपिंग की बात करते हैं, सेकेंडरी अप्रेजल की बात करते हैं, तो कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो सेकेंडरी अप्रेजल मतलब कोपिंग ऑफ दैट स्ट्रेस में काम करते हैं, जिसमें बेसिकली दो चीजें. एक तो पास्ट एक्सपीरियंस, क्या आप उस तरीके के स्ट्रेस को पहले झेल चुके हो,
दैट कुड गिव यू एन एडवांटेज. फॉर एग्जाम्पल अगर आपके एग्जाम्स की मैं बात करूँ, अगर आपने पिछले एग्जाम में अच्छा स्कोर किया था, आपको यहाँ पर स्ट्रेस कम होगा बिकॉज यू नो दैट यू हैव डन गुड समथिंग गुड. वेयर एज अगर आपका पिछला एग्जाम आप फेल हुए थे पूरी मेहनत करने के बाद, यहाँ पर आपका स्ट्रेस बहुत ज़्यादा हो जाएगा. ठीक है, सो पास्ट एक्सपीरियंस आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है व्हेन इट कम्स टू सेकेंडरी अप्रेजल. दूसरी चीज, वेदर दैट इवेंट इज कंट्रोलेबल और नॉट, क्या आपके कंट्रोल में है या आपके कंट्रोल से कंप्लीटली बाहर है. ठीक है, एग्जाम्पल अगर अर्थक्वेक आ गया, एक स्ट्रेस है विच इज आउट ऑफ योर कंट्रोल, तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो आपकी कोपिंग मैकेनिज्म या कोपिंग एबिलिटी जो है वो डाउन चली जाएगी. ठीक है, जहां पर आपको लगता है कि यार ठीक है यार घर में झगड़ा हो रहा है, मैं इसको संभाल लूंगी या संभाल लूंगा, वहां पर आपको पता है कि यू कैन कंट्रोल दैट. दोस्तों के बीच में झगड़ा हो रहा है, यू कैन कंट्रोल दैट, स्ट्रेस नहीं होगा, आप देख रहे हो चल लड़ लो पहले फिर देखते हैं. ठीक है, तो आपको स्ट्रेस लेवल जो है वो कम हो गया. सो पास्ट एक्सपीरियंस एंड वेदर द इवेंट इज कंट्रोलेबल और नॉट, दैट इज द टू फैक्टर्स फॉर कंट्रोलिंग सेकेंडरी अप्रेजल. नाउ जब जो हमने स्ट्रेसर्स की बात की थी, ऐसी चीजें जो स्ट्रेस क्रिएट करती हैं, ये किस किस तरीके की हो सकती है. दिस कुड बी एक्सटर्नल स्ट्रेसेस, एग्जाम्पल नॉइज पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन, यार ये बहुत कंजेस्ट कर रहा है. सोशल स्ट्रेसेस, फॉर एग्जाम्पल ब्रेकअप हो गया आपका, आपके दोस्त से झगड़ा हो गया, अकेला सा फील हो रहा है, सोसाइटी के साथ मिलने जुलने में जो प्रॉब्लम आ रही है, स्ट्रेसेस हो रहे हैं, दैट कुड बी अ प्रॉब्लम. या बिजनेस में प्रॉब्लम हो रही है, दैट कुड बी अ प्रॉब्लम. एंड थर्ड कुड बी अ साइकोलॉजिकल, दैट इज कॉन्फ्लिक्ट, फ्रस्ट्रेशन, परेशान हो गया हूँ यार, एक ही चीज बार बार करके मैं परेशान हो गया हूँ, फ्रस्ट्रेट हो गया हूँ, दैट इज साइकोलॉजिकल. सो स्ट्रेसर्स कैन बी डिफाइंड एज इनटू थ्री डिफरेंट ग्रुप्स. हमेशा से ये होता आया है कि जो स्ट्रेसर्स हैं दैट क्रिएट वैरायटी ऑफ स्ट्रेस रिएक्शंस, ऐसे बहुत सारे स्ट्रेस के रिएक्शंस होते हैं जो कि फिजियोलॉजिकल हो सकते हैं, इमोशनल हो सकते हैं, बिहेवियरल हो सकते हैं या कॉग्निटिव हो सकते हैं. फिजियोलॉजिकल मतलब ये स्ट्रेसर्स आपकी बॉडी में, फिजिकल बॉडी में क्या रिएक्ट करते हैं. सो जो आपका हाइपोथैलेमस होता है वो बेसिकली जब स्ट्रेस आता है तो दो पाथवेज में मुड़ जाता है. पहला पाथवे जो आपके ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम पे काम करता है और आपके एपिनेफ्रिन या नियो एपिनेफ्रिन को कम या ज्यादा करता है. अगर आपने क्लास 11 चैप्टर 3 का ये वीडियो नहीं देखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो जरूर देखना, तब आपको समझ में आएगा कि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम क्या होता है या एपिनेफ्रिन या नियोनेफ्रिन क्या होता है. दूसरा पाथवे जिसमें आपका हाइपोथैलेमस काम करता है, दैट इज योर पिट्यूटरी ग्लैंड्स. सो पिट्यूटरी ग्लैंड्स क्या करता है, ये कॉर्टिसोल नाम की एक केमिकल को रिलीज करता है विच गिव्स एनर्जी टू योर बॉडी. ठीक है, सो वन पाथवे इज योर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जो आपकी एपिनेफ्रिन या न्यून एपिनेफ्रिन पे काम करता है, उसको रिलीज करता है. दूसरा आपका पिट्यूटरी ग्लैंड्स पे काम करता है हाइपोथैलेमस, जैसे ही कोई स्ट्रेस आता है विच क्रिएट्स एनर्जी. जब हम इमोशनल रिएक्शंस की बात करते हैं कि इमोशनल जब स्ट्रेसेस जो आपके इमोशनल रिएक्शंस को पे कैसे काम करते हैं, यहाँ पर आता है आपका नेगेटिव इमोशंस. फॉर एग्जाम्पल एंगर, फियर, एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सारे इमोशनल रिएक्शंस आते हैं जो स्ट्रेसेस क्रिएट कर देते हैं. तीसरी चीज बिहेवियरल. सो बिहेवियरल में क्या रिएक्शंस आते हैं, हम दो चीज दो टाइप का बिहेवियर कर सकते हैं. एक हो सकता है कन्फ्रंटेटिव बिहेवियर कि नहीं यार ये जो भी स्ट्रेस है इससे फाइट करेंगे, विल फाइट दिस स्ट्रेस एंड विल गो अहेड, मतलब कन्फ्रंटेटिव या फाइट रिएक्शन. दूसरा हो सकता है कि यार ठीक है विदड्रॉल, हट गया, हटा दिया हमें वो स्ट्रेस ही, हटा दिया या वो प्रॉब्लम ही क्रिएट कर दिया, मुझे फर्क नहीं पड़ता. ठीक है, तो उस स्ट्रेस से विड्रॉल कर लिया कि यार मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, दैट कुड बी फ्लाइट मोड, राइट. सो फाइट और फ्लाइट या कन्फ्रंटेटिव हम करेंगे बिहेवियर में या तो हम विड्रॉल करेंगे, दो ही चीज कर सकते हैं. चौथा रिएक्शन जो होता है वो होता है कॉग्निटिव. कॉग्निटिव इज बिलीफ अबाउट दैट हार्म और इवेंट, मतलब ये कितना आपका बिलीफ क्या है उसको लेकर कि ये कितना हार्म करेगा, क्या करेगा, आपका बिलीफ क्या है कि ये कंट्रोलेबल है या नहीं कंट्रोलेबल है. सो ऑल द बिलीव्स दैट कम्स विद दैट स्ट्रेस स्ट्रेसर्स, दैट इज योर स्ट्रेस रिएक्शन ऑन बेसिस ऑफ कॉग्निशन. ठीक है, ये हुआ बात स्ट्रेसर्स जो आपके रिएक्शंस करते हैं स्ट्रेसफुल इवेंट्स पे. स्ट्रेस कैन बी एक्सपीरियंस ऑन वेरियस टर्म्स. इंटेंसिटी क्या है, लो इंटेंसिटी है, हाई इंटेंसिटी ऑफ स्ट्रेस है, बहुत कुछ दाव पर लगा हुआ है तो स्ट्रेस बहुत ज्यादा होगा, कम चीजें दाव पर लगी हुई हैं उसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी. ड्यूरेशन, शॉर्ट टर्म स्ट्रेस है या लॉन्ग टर्म स्ट्रेस है. अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है, दैट कुड बी अ लॉन्ग टर्म स्ट्रेस. वेयर एज अगर आपको ये लग रहा है कि आज शाम का खाना कहाँ से आएगा, या यार मेरा दोस्त जो है वो बर्गर खा रहा है, मुझे भी वो बर्गर चाहिए ही चाहिए, तो वो आप जाकर ले सकते हो, दैट कुड बी अ शॉर्ट टर्म स्ट्रेस. थर्ड कुड बी कॉम्प्लेक्सिटी, लेस कॉम्प्लेक्स और हाई कॉम्प्लेक्स स्ट्रेस.
तो अगर आपको कोई बैंक लूटना है, मनी हाइस्ट टाइप, दैट कुड बी अ लॉ, अ मच कॉम्प्लेक्स स्ट्रेस. वेयर एज अगर आपको अपने किसी दोस्त की पेन चुरानी है, दैट कुड बी लेस कॉम्प्लेक्स स्ट्रेस. एंड फोर्थ कुड बी ऑब्वियसली प्रेडिक्टेबिलिटी, कि आपने उस स्ट्रेस को कितना प्रिडिक्ट किया था. कोई एक इवेंट या सिचुएशन है जिसको आपने प्रिडिक्ट कर लिया था तो वो आपको कम स्ट्रेस देगा. अगर आपने उसको प्रिडिक्ट नहीं किया था, एकदम अचानक से आ गया, वो आपको ज्यादा स्ट्रेस दे सकता है. सो प्रिडिक्टेबिलिटी कितनी है उस पर भी आपका स्ट्रेस डिपेंड करता है, एक्सपीरियंस डिपेंड करता है ऑन स्ट्रेस. सो दिस वॉज पार्ट वन ऑफ मीटिंग लाइफ चैलेंजेस. पार्ट टू में हम टाइप्स ऑफ स्ट्रेस और उसके बाद की बात करेंगे. तब तक के लिए बाय बाय.